सुबह के 8 का टाइम हो रहा है तो बारिश का माहौल बना हुआ है। तो पूरी रात पहले बारिश होती रही है। तो उसके बाद आ गया हूँ ये राइड लेके बैरियर टाउन में। तो लड़के को छोड़ा है बैरियर टाउन में। उसके बाद एक पार्सल है वो देना है बैरियर टाउन के सामने सुखचैन गार्डन है, तो वहाँ पे देना है। अभी उधर जा रहा हूँ। तो वापसी पे आया हूँ तो ये दोस्त बैठे हैं, इनके साथ गपशप लगाई है। तो उसके बाद पार्सल लेके तो जा रहा हूँ मैं इछड़ा की तरफ, तो सॉरी जेल रोड की तरफ। तो ये जेल रोड पे पहुंचा हूँ तो बारिश हो रही है। तो फिर 10-15 मिनट वहाँ पे रुका। तो अब वहाँ से जा रहा हूँ स्टेट लाइफ सोसाइटी। लेकिन असल कहानी यहाँ पे शुरू होती है। सबसे पहले आप ये लैंड क्रूजर चेक करें यार, क्या कमाल ज़बरदस्त है। तो उसके बाद मैं डीएचए पहुंचा हूँ, तो डीएचए में हालात चेक करें आप। ये सैलाब आया हुआ है फुल। तो यहाँ पे लगता है आज सारा दिन ही बारिश होती रही है, क्योंकि मैं तो सुबह सुबह को बैरियर टाउन चला गया था। तो जब मैं वापस पहुंचा हूँ तो ये देखें, बड़ा ही मैं कहता हूँ पानी जमा था। तो बाइक के आधे आधे टायर, इंजन, सिलेंसर सब कुछ जो है वो पानी में डूब गया था। तो ये DHA फेज 3 Z ब्लॉक है। तो ये अभी स्टेट लाइफ